अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सैफ चीना बर्ड चैनल। उम्मीद करते हैं कि सब दोस्त भाई खैरियत से होंगे। मैं हूं सैफ अली और आप देख रहे हैं जी हमारा बर्ड चैनल। तो आज के बर्ड चैनल पे हम अपने दोस्तों को दिखा रहे हैं जी, ये दो मेल हैं, एक जैकोबीन का है और दूसरे वाले गुब्बारे का मेल है। तो ये लड़ रहे थे आपस में, फाइटिंग चल रही थी। मैंने कहा चले वीडियो बनाते हैं। तो इस तरह इनकी जो फाइट थी वो ख़त्म हो गई, तो लड़ाई ख़त्म हो गई इनकी। मैंने कहा चले अब लड़ाई तो ख़त्म हो गई है, तो थोड़ी सी वीडियो बनाते हैं और अपने दोस्तों को दिखाते हैं। ये जो ऊपर फीमेल बैठी हुई है अंडों पे, और ये एक जी पेयर है जी, ये आप देख सकते हैं, ये मेल है और वो पीछे वाली फीमेल है। एक पेयर ये है जी, इसके अलावा इधर ब्लैक टेल का एक पेयर बैठा हुआ है। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी आप दोस्तों के लिए। सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। इंशाल्लाह हम अपने दोस्तों को अपने बर्ड्स की वीडियो दिखाते रहेंगे। बाकी दूसरे कमरे में बर्ड्स हैं, तो वो इंशाल्लाह हम आपको अगली वीडियो में दिखाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।